क्या आप जानते हैं, आपने ऐसी बहुत सारी वीडियो देखी होगी जिसमें रिवर राफ्टिंग करते हुए लोगों की नाव पलट जाती है और नाव चलाने वाले के साथ साथ सभी लोग इससे नीचे गिर जाते हैं। कई बार तो पानी के बीच में बड़ी चट्टान आने की वजह से नाव पत्थर के ऊपर चढ़ जाती है और सीधे हवा में उड़ जाती है। तो क्या ऐसे में नाव पर सवार लोग जिनको तैरना नहीं आता वो डूब जाते हैं या फिर इनकी जान बच जाती है? चलिए जानते हैं। दोस्तों, रिवर राफ्टिंग करने के लिए हमेशा रबड़ की नाव का इस्तेमाल किया जाता है, जिस पर 6 से 8 लोग एक साथ बैठकर नाव चलाते हैं और इसके लिए हमेशा तेज बहाव वाली नदी को चुना जाता है, जिसमें बीच बीच में काफी तेज लहरों का सामना करना पड़ता है। तो कई बार इसमें नाव पलट भी जाती है, लेकिन फिर भी कोई भी इंसान पानी में नहीं डूबता है, क्योंकि इनको एक खास तरह का स्विम सूट पहनाया जाता है जो इनको पानी में डूबने नहीं देता।